एक गाय और एक मुर्गी एक ही घर में रहते थे। उनका मालिक हमेशा गाय को ज्यादा प्यार करता था। एक दिन गाय ने एक बछड़े को जन्म दिया। मालिक बहुत खुश हुआ। मुर्गी ने ये सब देख के गाय से बहुत जलन करने लगी। जब बछड़ा अकेला होता है तो मुर्गी उसके पास जाके अपने चोंच से उसे खूब मारती है। एक दिन मुर्गी ने बछड़े को इतनी चोंच मारी कि बछड़े ने दम तोड़ दिया। गाय वापस आई तो बहुत जोर जोर से रोने लगी। ये देख के मुर्गी को भी अपने गलती का एहसास हुआ, लेकिन अब बहुत देर हो गई थी। अब गाय को मुर्गी के साथ क्या करना चाहिए